बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं नुआ अपडेट भयंकर रूप नेला लघुचाप। आज राज्य में प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना जारी। घर बाहर को मना करिछि पानीपाग विभाग। 4 जिला को ऑरेंज 6 जिला को येलो वार्निंग जारी कला पानीपाग विभाग। आज पुणी पड़िबो वर्षा। हेलो फ्रेंड्स मु सत्य आपन देखुचंती आजिरो ताजा खबर। तेबे याकु नै कोन रहिछि डिटेल्स इन्फॉर्मेशन आजिरो वीडियो रे आपन माने जानि परिबे। तेबे आपन माने जानिबा पई वीडियो को शेष पर्यंत देखंतु। ता पूर्व वीडियो गोटे लाइक करे सहित अलग सांग साथी मानकु वीडियोटी को शेयर करनियतु। जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुचंती पूर्व केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब कराती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आसुआ बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेबे संप्रति एक घूर्णिबलय दक्षिण ओडिशा पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर उत्तर पश्चिम एवं तत्सलग्न अंचल में सक्रिय रही। अन्य पक्षे मौसुमी ट्रफ लाइन बर्तमान उत्तर पश्चिम एवं यार आखपाख पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर घूर्णिबलय दे गति करुछे। यार प्रभाव में आगामी 5 दिन पर्यंत समग्र राज्य में प्रबल अति प्रबल वर्षा जारी रहिबो। तेबे एही परिप्रेक्षी रे आगामी 24 घंटा मध्य समग्र राज्य में प्रबल वर्षार संभावना रहिथो बेले राज्यर 4टी जिले में अति प्रबल वर्षा एवं 6टी जिले में प्रबल वर्षार संभावना रही बोली कहिछि भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र। तेबे आगामी 24 घंटा मध्य अर्थात आसंता काली मध्याह्न सुधा राज्यर मालकानगिरी कोरापुट रायगड़ा और गजपति जिलार गोटे किंबा 2टी स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा संभावना रही है। एही 4टी जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी करिछि पानीपाग विभाग। तेबे एही समय मध्य नवरंगपुर कलाहांडी कंधमाल गंजाम गजपति पुरी और खोर्धा आदि जिले में गोटे किंबा 2टी स्थान में प्रबल वर्षा संभावना रही है। व्यतीत राज्यर अन्य जिला गुड़िकर गोटे किंबा 2टी स्थान में मध्यमरू प्रबल वर्षा हेबो बोली पानीपाग विभाग अलर्ट जारी करिथिबा बेले वज्रपात हेबार संभावना रही बोली आज अपराह्न एक सतर्क सूचना जारी करिछि भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र। यहां दृष्टि रखी भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु एसबू जिलागुड़िक येलो वार्निंग जारी कर जायछे। सेहिपरि एही समय मध्य दक्षिण ओडिशार जिला एवं उत्तर ओडिशार अनेक स्थान में हल्का मध्यम धरणर वर्षा किंबा वज्रपात हेबार संभावना रही बोली भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु जारी एक सतर्क सूचना रे कुआଯାଇଛି। तेबे भुवनेश्वर और कटक आखपाख अंचल आकाश मेघुआ रहिबा सह अपराह्न किबा राति सुधा भुवनेश्वर किछि स्थान में मध्यमरू प्रबल वर्षा सह वज्रपात और कटकर किछि स्थान में मध्यम धरणर वर्षा सह वज्रपात होई पारे। तेबे एथिला पानीपागर वर्तमान अपडेट। आगामी अपडेट पाई आम चैनल सहित जोड़ी रहंतु। से पर्यंत मु रहिली जय जगन्नाथ।